अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी ठीक हूँ। आपको पता है T20 वर्ल्ड कप चल रहा है और गहमा गहमी हर तरफ है, जोशो खरोश हर तरफ है कि इंशाल्लाह हर कोई चाहता है कि हमारा मुल्क जीते। तो इस तरह मैं भी चाहता हूँ कि पाकिस्तान जीते। तो कुछ तब्दीलियाँ पाकिस्तान में कैप्टन ने कोई डिसीजन लिए हैं, कैप्टन या मैनेजमेंट ने कि कोई डिसीजन लिए हैं कि अब चेंज किया, क्योंकि लास्ट टाइम भी वो मैच हुआ था जो नवाज़ को आखिरी ओवर दे दिया था और पांड्या ने छिक्का मार दिया, जडेजा और पांड्या खड़े थे। तो स्पिनर जितना मर्जी तेज़ कर ले, है तो वो स्पिनर ही ना, स्पिनर का कोई आप वो फास्ट ना हो सकता। हालांकि ये जो सा लास्ट मैच हुआ है इसके अंदर उसने कीपर लॉन्ग लिया हुआ था, रिजवान लॉन्ग खड़े थे, लेकिन फिर भी वो है तो वो स्पिनर ना, कितनी को तेज़ उसकी बॉल जाएगा, 110 पे चली जाएगी या 111 पे चली जाएगी, इससे ज़्यादा तो तेज़ी ना जाएगी, हाँ 115 पे चली जाएगी। अब उसकी गेंद 139 140 के ऊपर तो ना जाएगी। तो इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए कि बाबर आजम ने एक फ़ैसला दिया है कि हम एक और अच्छा प्लेयर खिलाने की ट्राई कर रहे हैं। लास्ट आने वाले मैच में हो सकता है एक नया प्लेयर खिलाया जाए, क्योंकि स्पिनर का तो ओवर बनता ही नहीं है आखिरी। अगर वो स्केड्यूल में यहाँ नवाज़ को पहला ओवर करवा दें तो बेटर है, क्योंकि पहला ओवर करा सकता है, क्योंकि पहले में वो उतनी देर में सेट हो जाते हैं तो ओवर निकल जाता है, सेट होने में ना ओवर निकल जाता है। तो इसी तरह अगर पहला ओवर करा दें तो ठीक है, लेकिन पहले ओवर वैसे अच्छे हैं, शाहीन और नसीम शाह के बहुत अच्छे ओवर जा रहे हैं उनके शुरू में ही। तो अब उन्होंने ये सोचा कि बाबर आजम ने कि उन्हें एक नया मेंबर डाला है, मेरे ख्याल से जो सा हमें जो पेशेंट हुई हैं प्रिडिक्शन पता लगी हैं हमें और साइड से जो हमें नज़र आ रहा है, वो ये कह रहे हैं कि वसीम जूनियर को चांस दिया जाए। और वसीम जूनियर को खिलाना उन्होंने अगेंस्ट रिप्लेसमेंट हैदर अली की, क्योंकि आपको पता है हैदर अली पिछली इनिंग से कुछ भी नहीं कर रहा, पिछले 4 5 या 6 इनिंग्स हो गई हैं उसको, मेरे ख्याल से काफ़ी हो गई हैं, इससे ज़्यादा हो गई हैं, उससे कुछ हुआ नहीं, उससे वो कोई परफॉर्मेंस हो ही नहीं रही। आसिफ अली से पिछले 8 मैचों में 8 इनिंग्स में कोई नहीं हुई परफॉर्मेंस। कोई बात नहीं, बैड लक होती है, लेकिन एक में होती है, दो में होती है, तीन में होती है, इकट्ठी 8 9 इनिंग्स में आप बैड लक कर रहे हैं। उससे बेहतर है वसीम जूनियर ने लास्ट टाइम जब खेला उसने पावर हिटिंग की है, उसने तकरीबन 8 9 बॉलों पे 16 18 स्कोर मारा था। तो बेटर है T20 के आखिर के अंदर जब आपको चाहिए होता है तो यही स्कोर चाहिए होता है कि 10 बॉलों पे 20 मार दिया, ये यही विनिंग होती है, विनिंग स्कोर होती है आखिर में ना। तो इस वजह से उन्होंने अब वसीम जूनियर को रिप्लेसमेंट टू हैदर अली उन्होंने हायर कर लिया कि अब ये खेलेगा, जिम्बाब्वे के मैच में खेलेगा, आगे देखते हैं आगे क्या होता है। तो इंशाल्लाह कोशिश पूरी है कि हम मैच जीते, क्योंकि आखिर में फास्ट बॉलर होना चाहिए, अगर फास्ट बॉलर नहीं होगा तो स्पिनर के ऊपर तो एज ही एज होता है इंसान को, चलो एक बॉल निकल गया, दो निकल गया, तीसरी पे उसको हिट लग ही जाना है। फास्ट का आपको ये होता है कि वो अगर आपको अच्छा यॉर्क मारता है, अच्छा बाउंस करता है तो कैच छुटने का भी होता है, बोल्ड होने का भी होता है, बीट बीट का भी होता है, और बैट्समैन भी थोड़ा प्रेशर में होता है कि फास्ट बॉल है, कहीं से भी निकल सकता है। स्पिनर तो आपको पता है उसने जितना मर्जी खींच लिया बॉल, वो उसने इसके ऊपर जाना ही नहीं है। तो होपफुली है कि उसको वसीम जूनियर को ही डाला जाए रिप्लेसमेंट उसकी हैदर अली की। और कोशिश ये है कि फ़खर ज़मान को, हमारी चाहत ये है कि फ़खर ज़मान को भी डाला जाए, क्योंकि वो इंडिया को और बाकी टीमों को बहुत अच्छा तेज़ हीटर है, उसको ऊपर खिलाया जाए। आजकल के लिए इतना ही दोस्तों, न्यू अपडेट के लिए साथ हाजिर होता हूँ। अल्लाह हाफिज़।